A very good morning to all of you. This is Abhilasha Nahata, your political science teacher. So class, today we all are going to continue our chapter number 3 of your political science book. The name of your chapter is Electoral Politics. And in our previous class, we discussed about voters, reserved constituencies and voters list. We talked about that. So, as you all know, one-third in local bodies, urban local bodies, one-third seats are reserved for women candidates, some seats are reserved for scheduled caste also, scheduled tribes also, voters list mein, the another name for voters list is electoral roll, and this electoral roll, this voting list prepared before the election. इसमें सारी जितने भी information होती है voters की वो given होती है. Okay, so eligible age क्या है हमारी इंडिया में 18 years plus above जो है voting age है. So now our today's topic is nomination of candidates. Now nomination of candidates means we have seen in the election in our election system we have electoral constituencies. Okay, after that we have seen some reservations in the constituencies, and after that उसके बाद क्या step था कि जितने भी voters हैं we made the वोटर्स लिस्ट इलेक्टोरल रोल हमने प्रिपेयर कर लिया. नाउ नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट्स जो होंगे पॉलिटिकल पार्टीज में, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होने वाले रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन कैंडिडेट्स को नॉमिनेट कैसे करेंगे, उनको सेलेक्ट कैसे करेंगे कि इस एरिया में ये पर्सन है, इस पर्टिकुलर पार्टी से क्या करेगा, कंपीट करेगा. तो ये जो नॉमिनेशन होगी वो कैसे होगी कैंडिडेट्स की. So anyone who can be a voter can also become a candidate in election. ठीक है, कोई भी ऐसा person जो एक voter है वो election में क्या होता है, election को election में candidate हो सकता है, वो election क्या कर सकता है, fight कर सकता है. The only difference is that in order to be a candidate the minimum age is 25. Now just remember this. The only difference between the eligible voter or the candidate is their age. Minimum age India mein voting ki 18 hai, while jo candidate ki nomination kaise hoga, uski jo minimum age hai wo kya hai, 25 hai. So it is only 18 years for being a voter. There are some other restriction on criminals, but these apply in very extreme cases. I already told you ki koi terrorist hai ya fir koi extreme criminal cases hai to unko voting bhi nahi di jati hai. To similarly with the nomination, ki nomination mein bhi aisa nahi hai ki aapko voting aapko as a candidate aap party election mein आपको पार्टी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हो. क्रिमिनल अगर बहुत ही क्रिमिनल है, बहुत ही टेररिस्ट है, तो उस एक्सट्रीम केसेस में ऐसा जरूर पॉसिबल है कि यू कैन लाइक यू कैंट बी नॉमिनेटेड, बट अदरवाइज यू कैन इफ यू आर एन इंडियन सिटीजन एंड योर एज इज 25 यू कैन इलेक्ट द इलेक्शंस. Political parties nominate their candidates who get the party symbol and support, and nomination is called party ticket. Political parties kya karti hain, there are different political parties in India to be interactive. So some political parties of India are Bharatiya Janata Party. They have like they have their party symbol as lotus as their party symbol. Congress, Indian National Congress, they has hand. Okay, Bharatiya Bahujan Samaj Party, elephant. Aam Aadmi Party, broom. So these are some of the political parties of India that you have seen कि कितने party symbols भी होते हैं. ठीक है, अब यहाँ पे जो भी parties होती है political parties वो अपने candidates को क्या करती है, nominate करती है. ठीक है, nominate करना मतलब select करती है और support करती है nomination में, और इसी को हम क्या बोलते हैं, party ticket बोलते हैं. सुना आपका कि इसको ticket नहीं मिली, इसको ticket मिल गई, ऐसे सुना होगा. तो ये political party
पार्टीज क्या करती है, उनका वर्क होता है कि वो किसे नॉमिनेट करती है, कौन से कैंडिडेट को नॉमिनेट करती है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू देयर प्रेफरेंस और अकॉर्डिंग टू देयर जो भी उनका वर्किंग वर्किंग एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग. Every person who wishes to contest an election has to fill a nomination form and give some money as security deposits. ठीक है, अब क्या होता है, कोई भी person, ठीक है, every person who wishes to contest an election, कोई भी person जिसे election contest करना है वो एक क्या करता है, वो नॉमिनेशन फॉर्म को फिल करता है एंड एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट कुछ मनी जो है वहां पे डिपॉजिट की करवाता है. सो रिसेंटली अ न्यू सिस्टम ऑफ डिक्लेरेशन हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड ऑन डायरेक्शन फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट. क्या है, एवरी कैंडिडेट हैज टू मेक अ लीगल डिक्लेरेशन गिविंग फुल डिटेल्स. अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट कोर्ट जो है आप इंडियन जुडिशियरी सिस्टम जो है वो एक फाइनल इंटरप्रेटर है कॉन्स्टिट्यूशन का, और कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कुछ चेंजेस वगैरह भी करने हैं अकॉर्डिंग टू द राइट्स, तो वो कुछ चेंजेस वगैरह भी, अमेंडमेंट्स वगैरह भी कर सकते हैं, अमेंडमेंट्स भी चेंजेस कर सकते हैं. सो एवरी कैंडिडेट हैज टू मेक अ लीगल डिक्लेरेशन. उन्होंने कहा कि हर एक कैंडिडेट को लीगल डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी, उनको अपने फुल डिटेल्स जो है बतानी पड़ेगी. अगर उन्होंने कोई सीरियस क्रिमिनल केस किया है और उनके अगेंस्ट में कोई पेंडिंग केस है तो उनको बताना होगा. Details of the assets and liabilities of the candidates and his or her family. कि आपकी assets कितनी है, मतलब आपके पास properties, property कितना है, gold कितना है, मतलब आपका overall profit asset कितना है आपके पास, और liabilities आपके पास कोई debt वगैरह तो नहीं है. ये सारी चीजें भी candidate की और candidate की family की आपको election nomination form fill करते हुए बताना पड़ता है. Educational qualification of the candidates. What is the educational qualification? What you have done? You have you are 10th pass, 12th pass, BCom, graduate or whatever. So you have to tell your educational qualification at the time of filling the nomination form. And this information has to be made public. Or especially ये जो information होती है उसे public करनी पड़ती है. Why? Public, because public are going to elect you, ठीक है, they are going to vote for you, तो उनको पता होना चाहिए आपके बारे में ना कि ये reality में कितना कर सकते हैं, उनकी क्या qualification है. वो उनको लगेगा ना कि अगर इनके पास इतनी asset है, इतनी, तो वो हमारा obviously कुछ ना कुछ काम करेंगे. कोई criminal case है तो वो सोचेंगे कि इसने इतना crime कर रखा है कुछ, तो हमें इसे चूज करना चाहिए, नहीं करना चाहिए. तो आपको पर्सन के बारे में पता चलता है, ये सारी चीजें अगर आपको पता चल जाए तो. तो ये रीसेंट डिक्लेरेशन हुई है, किसने की है रीसेंट डिक्लेरेशन, ये सुप्रीम कोर्ट ने रीसेंट डिक्लेरेशन की है, ठीक है. सो नाउ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फॉर कैंडिडेट्स, दिस इज दिस टॉपिक इज गिवन ऑन द बॉक्स, गिवन ऑन द बॉक्स. क्या है, व्हाई इज देयर, क्वेश्चन अराइजेस, व्हाई इज देयर नो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फॉर होल्डिंग सच एन इम्पॉर्टेंट पोजिशन व्हेन सम काइंड ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इज नीडेड फॉर एनी अदर जॉब इन द कंट्री. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि व्हाई इज देयर नो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, कोई भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है इतनी इम्पॉर्टेंट पोजीशन है. यू आर गोइंग टू लाइक रिप्रेजेंट द सिटीजन्स ऑफ इंडिया, यू आर गोइंग टू रिप्रेजेंट आवर कंट्री, एंड यू आर गोइंग टू बी आवर टू द लीडर ऑफ आवर गवर्नमेंट. तो कोई क्वालिफिकेशन, कोई मिनिमम क्राइटेरिया क्यों नहीं बनाया कि आप, तो आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए एजुकेशनल. अगर वही अगर हम दूसरी पोजीशंस देखते हैं, डॉक्टर देख लो, टीचर देख लो, इंजीनियर्स देख लो, सबकी कोई ना कोई मिनिमम, कोई बैंकिंग क्लर्क देख लीजिए, मैनेजर देख लीजिए, सबके लिए कोई ना कोई मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है. बट फॉर दिस इम्पॉर्टेंट पोजिशन देयर इज नो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. वाई, because educational qualifications are not relevant to all kinds of jobs. Obviously I am a teacher, ठीक है, मेरी relevant education होनी चाहिए. अब मैंने suppose मैंने पढ़ाई कर ली, मैंने किस चीज की पढ़ाई कर ली कि मैं डॉक्टर बन चुकी हूँ, एंड आई डोंट नो हाउ टू टीच,
तो मैं आई एम नॉट रेलिवेंट, मैं टीचिंग के लिए रेलिवेंट नहीं हूँ, ठीक है। मैंने वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं लिए। अगर मैंने वो डॉक्टर बन के मैं टीचिंग कर रही हूँ तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है हर एक टाइप की जॉब्स के लिए अलग अलग तरीके की होती है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं है कि आपको बीए करना है, आपको ग्रेजुएट करना है, आपको पीएचडी करना है या एमबीए करना है। कोई हर अलग अलग ऑक्यूपेशंस प्रोफेशंस के लिए अलग अलग टाइप की आपकी एजुकेशन की जरूरत होती है। सो द रेलेवेंट क्वालिफिकेशन फॉर द सिलेक्शन टू द इंडियन क्रिकेट टीम, एक इंडियन क्रिकेट टीम के लिए क्या होनी चाहिए कि उसको बीए पास होगा तो वो इंडियन क्रिकेट टीम में आ जाएगा, ये एजुकेशनल डिग्री होती है क्या, ये क्वालिफिकेशन होती है, या फिर उसे अच्छा खेलना आना चाहिए, ठीक है। तो इंडियन क्रिकेट टीम में सिलेक्शन के लिए इज नॉट द अटेनमेंट ऑफ एजुकेशनल डिग्रीज बट द एबिलिटी टू प्ले क्रिकेट वेल, कि आप क्रिकेट कितना अच्छा खेल रहे हैं, आपको आपका क्रिकेट देखा जाएगा, ना कि आपकी आपके पास डिग्री कौन सी है, या फिर आपने पीएचडी कर रखी है, या फिर आपने बीकॉम कर रखा है, या एमबीए कर रखा है। ये चीजें नहीं देखी जाती कि आप इंडियन क्रिकेट टीम में आपको सिलेक्ट होना है तो आपको क्रिकेट खेलना आना चाहिए। सिमिलरली द रेलिवेंट पॉलिसी क्वालिफिकेशन फॉर बीइंग एन एमएलए, एमएलए इज मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, और एंड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। एमपी इज द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड पीपल्स कंसर्न प्रॉब्लम एंड टू रिप्रेजेंट देयर इंटरेस्ट। जो इनके अब रेलिवेंट क्वालिफिकेशन क्या है, दीज पॉलिटिशियंस आर गोइंग टू रिप्रेजेंट अस, ठीक है, हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारी प्रॉब्लम्स को समझेंगे, हमारी प्रॉब्लम्स को जानेंगे, तभी तो वो रिप्रेजेंट करेंगे और उसके लिए सोल्यूशन लाएंगे ना। तो एक एमएलए और एमपी के लिए एक रेलेवेंट क्वालिफिकेशन होती है, लोगों को समझना, अबिलिटी टू अंडरस्टैंड पीपल्स कंसर्न, कि लोगों के कंसर्न क्या है, प्रॉब्लम क्या है, और उनके इंटरेस्ट को हम बेटरली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सोल्यूशन दे सकते हैं, ये एक रेलेवेंट क्वालिफिकेशन है, ठीक है। सो वेदर दे कैन डू और नॉट इज एग्जामिन्ड बाय लैक्स ऑफ एग्जामिनर्स, ऑब्वियसली कि वो अच्छे से कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये लाखों लोग जो है वो एग्जामिन करते हैं। कैसे एग्जामिन करते हैं, वो हर 5 साल में, आफ्टर एवरी 5 ईयर्स दे वोट, ठीक है, दे चूज देयर गवर्नमेंट, दे चूज देयर रिप्रेजेंटेटिव। अगर इस टेन्योर में सपोज किसी ने इलेक्ट कर भी लिया एंड यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड देयर कंसर्न, देयर प्रॉब्लम, देयर यू आर नॉट एबल टू रिप्रेजेंट देयर प्रॉब्लम इंटरेस्ट, देन पीपल विल नॉट री इलेक्ट यू। Why? Because you are not able to examine, you are not able to understand their concerns. So, ये जो concern है कि लोगों को समझ पा रहे हैं, उनके problems का solution मिल रहा है, उनको अच्छे से represent कर रहे हैं, तो ये examine कौन करते हैं, voters examine करते हैं। और tenure क्या है, what is the interval period of election in India? Every 5 year, 5 year is the interval period of election in India. हर 5 साल में जो है क्या हुआ, क्या गवर्नमेंट जो है चूज की जाती है। सो इवन इफ एजुकेशन वॉज रेलिवेंट, इट शुड बी लेफ्ट टू द पीपल टू डिसाइड हाउ मच इम्पोर्टेंस दे गिव टू द एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। और अगर किसी का एजुकेशनल, सपोज कोई कैंडिडेट है, ठीक है, वो आईएएस ऑफिसर है, और एक कैंडिडेट है जो सपोज वो क्या है, वो उसने नॉर्मली 10th 12th की है और ही और शी इज रिप्रेजेंटेटिंग यू, तो ये लोगों की समझ है कि वो कितना समझ पाते हैं। उनको लगता है कि ये जो आईएएस ऑफिसर है वो हमें प्रॉपरली हमारे बातों को नहीं समझता है, हमारी प्रॉब्लम्स नहीं समझता है, तो दे विल नॉट चूज हिम, बट वो उनको चूज करेगा जो उनको समझ पाएगा। वो 12th क्वालिफाइड पर्सन है, 12th पास पर्सन है, वो लोगों के कंसर्न को समझता है, उनकी प्रॉब्लम्स को समझता है, तो वो उससे चूज करेगा। तो इट इज एट लास्ट इट इज इट डिपेंड्स अपॉन द पीपल हु डिसाइड कि उनको कितनी क्वालिफिकेशन, क्या कितनी इम्पोर्टेंस देनी है या नहीं देनी है, ये लोगों पे डिपेंड करता है।
Okay, so in our country, putting an educational qualification would go against the spirit of democracy. Obviously, one more point कि अगर हम हमारी country में अगर हम educational policy को बहुत ज़्यादा preference देते हैं, तो ये हमारे spirit of democracy. Democracy का spirit क्या है? Each and every individual, everyone is equal. One vote is equals to one value. Everyone have the certain rights. और आपको राइट इक्वालिटी वगैरह मिल रहा है. तो अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर हम ये क्राइटेरिया रखते हैं, तो हमारी जो डेमोक्रेसी है वो उसके अगेंस्ट में जाएगा. व्हाई? इट वुड मीन डिप्राइविंग अ मेजॉरिटी ऑफ द कंट्री सिटीजन द राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन. हमारा राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन जो है, मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या नहीं कर पाएगी, डिप्राइव हो जाएगी इससे. वो उनका राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन उनसे छीन लिया जाएगा. क्यों? क्योंकि अगर हम बोल देंगे कि आपको ना एमए इन पॉल साइंस करनी ही, एमए इन पॉलिटिकल साइंस करोगे तभी आप वोटर बनोगे, बट मेजॉरिटी ऑफ हमारी जो कंट्री की मेजॉरिटी पॉपुलेशन है उसने क्या कर रखा है, उन्होंने वो इलिटरेट है या फिर ज्यादा से ज्यादा बेसिक एजुकेशन की 9-10 तक उन्होंने पढ़ाई कर रखी है. तो मेजॉरिटी 90% जो सिटीजन है वो इन एलिजिबल हो जाएंगे. वो कभी इलेक्शन को कंटेस्ट ही नहीं कर पाएंगे. ठीक है, अगर हम किसी भी ग्रेजुएट डिग्री को कंपल्सरी कर देते हैं तो. ठीक है, सो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर हम एक क्राइटेरिया रखते हैं तो हमारे डेमोक्रेसी जो है, स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी के अगेंस्ट में जाएगा, बिकॉज इट विल डिप्राइव मेजॉरिटी ऑफ कम्युनिटी द राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन. से इनका राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन जो है छीन लिया जाएगा. ठीक है, सो नाउ चेक योर प्रोग्रेस. You have to check your progress. Universal adult franchisee. Who will tell me? Match the following. Universal adult franchisee. Which one will be the correct answer? कौन बताएगा मुझे? Yes, Divyanshu. Your voice is not audible to me. Yes, universal adult franchisee. Yes, ma'am. Second. Second. Everyone, yes. Everyone who is 18 years of age. Yes, everyone who is 18 years of age or older has a right to vote. Second here, representation of weaker section. Representation of weaker section. क्या होगा इसका? रिजर्वेशन ऑफ सीट्स फॉर द एससीज एंड द एसटीज. रिजर्वेशंस हैं. नेक्स्ट है ओपन पॉलिटिकल कंपटीशन. ओपन पॉलिटिकल कंपटीशन. आदित्य गुप्ता, ओपन पॉलिटिकल कंपटीशन. मैम फर्स्ट वन. नो. Anyone can form a party or contest election. सुनो तो सही, अच्छे से पढ़ो. ओपन पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन मतलब कोई भी अपनी पार्टी बना सकता है और इलेक्शन को कंटेस्ट कर सकता है. एंड नेक्स्ट इज वन वोट वन वैल्यू. इट मीन्स ईच कॉन्स्टिट्यूएंसी हैज रफली द सेम पॉपुलेशन. तो हर एक का क्या होता है, वन वोट इज इक्वल टू वन वैल्यू. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट टूडे क्लास. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग द क्लास एंड go through the chapter, and if you face any problem, do let me know. Please take care of yourself. Bye bye.